बेस्ट कैबिनेट अंडर 4500 रुपीज़ एंटेक NX 410। इसमें आपको दो 140 mm के ARG फैन फ्रंट में दिए गए हैं और फ्रंट में मेश दी गई है जिससे एयर फ्लो बहुत अच्छा रहता है। 1 ARG फैन आपको 120 mm का रियर में भी दिया जाता है एग्जॉस्ट के लिए। ATX, माइक्रो ATX और ITX साइज मदरबोर्ड सपोर्टेड है इसमें। साइड में टेम्पर्ड ग्लास पैनल भी आपको दिया गया है। फ्रंट में पावर बटन, रीस्टार्ट बटन, LED कंट्रोल बटन, एक USB 3.0 जैक, एक USB 2.0 जैक, एक हेडफोन जैक और एक माइक्रोफोन जैक भी इसमें आपको मिलता है। क्वालिटी भी इसकी अच्छी है। तो एंटेक NX 410 की प्राइस है 4350 रुपीज़।